गोटे किशोर भाईना स्टाइल रे चिकेन कषा बनैबा। आपण माने तो जानछंती भुवनेश्वर फेमस होचंती किशोर भाईना, किंतु मु मो घर होउची किशोर भाईना। तो पूरा चिकेन को भलरे पूरा सफा सफी करके रखीदेली, ता सहित पूरा मसला को भल की कषीदेली, ता देहरे चिकेन को पकईदेली, बर्तमान गोला गोली करके पूरा रेडी करदेली। ता सहित साइड रे भात बसैची। बर्तमान देखो चिकेन कषीगला क्लारीटी मस्त पलैची, ता देहरे टिके आलू पकईदेली, ता सहित पूरा मस्त झोलटे होगला, पूरा माल मऊ झोलटे पूरा ता देहरे गरम मसला पड़गला, ता सहित धनिया पत्र टिके पड़गला। बर्तमान टाइम है खाइबार किछि नाई, गोटे खली पड़गला, खली रे चिकेन बड़ाईगला, ता सहित उषुना भात। उफ चलन सांग मैंने लेट करवानी खाई दबा। माने मो वीडियो टी जदि आपको भल लगुच दयाकोरी लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करने को भूली